हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको दिखाऊंगा आप अपने नाम का रिंगटोन कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आप अपना ब्राउज़र खोलिए। ब्राउज़र खोलने के बाद यहाँ पर आपको सर्च मारना है। आपके नाम से आपको सर्च मारना है। उसके बाद आप लास्ट मैं दिखा देता हूँ। मेरा नाम है राजा, तो मैं मिस्टर राजा लिखूँगा। राजा लिखने के बाद आपको लिखना है आपका फोन बज रहा है, और आपको इतना लिखने के बाद रिंगटोन लिखने के बाद आपको सर्च दबाना है। सर्च करने के बाद आपको यहाँ पर लिखा होगा डाउनलोड मिस्टर राजा, आपका फ़ोन बज रहा है प्लीज़। तो यहाँ पर आपको यहाँ क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। ये देखिए हमारा ये डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है। हमको यहाँ क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये मैं यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ। डाउनलोड हो जाने के बाद आपको थोड़ा प्ले करके सुना देता हूँ दोस्तों। आप ऐसे ही रिंगटोन्स अपने नाम से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching. Please subscribe, like and share.